हेलो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं सिम्प्लेक्स का स्मोक डिटेक्टर है जिसका ये बेस है। हमें ईयरली मेंटेनेंस करना था तो हमने इसे पूरा खोल के अच्छे से क्लीन किया क्योंकि ऊपर जिप्सम है तो बहुत सारे डस्ट यहाँ पे जमा हो गए थे। पहले हम लोगों ने उसका हेड निकाला और ये बेस है, आप देख सकते हैं। 1.5 mm स्क्वायर का केबल है, XLPE केबल है जो कि फायर रेजिस्टेंट होता है। क्रॉस लिंक पॉलीथिलीन केबल। इसमें आप देख सकते हैं एक प्लस और एक माइनस का टर्मिनल है, सिर्फ दो ही टर्मिनल है। तो हमारा जो एक केबल है वो आएगा, एक प्लस में लगेगा एक माइनस में, और दूसरा केबल का प्लस माइनस भी उसी टर्मिनल पर लगाएंगे हम लोग और यहाँ से वो दूसरे नेक्स्ट डिवाइस पे चला जाएगा।